राजस्थान में निशुल्क दवा योजना के तहत मिले खांसी के सिरप से बच्चों की तबीयत बिगड़ने और मौत के मामले ने तूल पकड़ लिया है। इस गंभीर घटना पर राज्य के उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने सख्त कार्रवाई का आश्वासन दिया है। सोमवार रात जोधपुर में मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने स्पष्ट किया कि सरकार इस पूरे मामले को गंभीरता से ले रही है और किसी भी दोषी को बख्शा नहीं जाएगा। डिप्टी सीएम दिया कुमारी ने कहा कि इस मामले में जांच तेजी से की जा रही है। इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट के आधार पर हम कार्रवाई करेंगे। अगर कोई भी क्राइम नजर आता है या साबित हो जाता है तो निश्चित रूप से हमारी सरकार सख्त से सख्त कार्रवाई करेगी। किसी भी अपराधी को छोड़ा नहीं जाएगा। सबसे खास बात तो ये है कि परिजनों की शिकायत पर जब दवा को चेक करने वाले डॉक्टर और ड्राइवरों ने दवा को चखा या सूंघा तो उनकी भी तबीयत बिगड़ गई। डॉक्टर को इलाज के लिए जयपुर के एक प्राइवेट अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा।